मेरे को ये पूरी मशीन खोल लेनी पड़ती, तो इसका ध्यान रखिए ज़रूर विशेषकर। ये देखिए इस मशीन में दिक्कत है, ये वाला जो है इस साइड हो रखा है ऐसे, ये होना चाहिए ऐसे, यहाँ पर सेंटर में होना चाहिए था। ये प्रॉब्लम जो है वो है नीचे। तो ये वाला सी डला हुआ है और ये वाला सी डला हुआ है, इसका मुंह बंद है, इसका खुला हुआ है अच्छे से। और इधर वाला क्या है, ये क्या कहता है, ये टूटा हुआ है, देखिए ऊपर से। ये इधर वाली है, ये इधर वाली है, ये नीचे वाली है, तो ये खुलेगी यहाँ से, खुल गया। अब होगा इसको ऐसे दबाएंगे अंदर की तरफ, प्लायर से ऐसे पकड़ेंगे इसको और अंदर देखे लेंगे धीरे धीरे। गया ये आ गया, नया है और ये टूटा हुआ, तो इसी से ये डाल देंगे सिंपल। ये वाला निकला है यहाँ से, अब स्क्रू को बंद कर देंगे यहाँ पर। ये रहेगा दबाना, फिर सीधा हो जाएगा। छोटी सी मिस्टेक के कारण ये मशीन खोलनी पड़ गई पूरी, वो ये है, ये जो है इसकी फिनिशिंग नहीं हो रखी अच्छे से। ये देखिए फिनिशिंग नहीं हो रखी थी, अभी मैंने इसको काटा है हल्का हल्का, बाहर से जो फिनिशिंग होती है ना वो नहीं हो रखी थी। अब लगा देखते हैं इसको इसके अंदर। ये देखिए अब एक झटके में लग गई, बिल्कुल ओके, देख सकते हैं आप। खुल गया पूरा, ओके रिपोर्ट है, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है, बिल्कुल देखिए नहीं निकल रहा, लॉक हो गया है अभी। ये पहले का रहता सफाई, तो मेरे को ये पूरी मशीन खोल लेनी पड़ती, तो इसका ध्यान रखिए ज़रूर विशेषकर, ध्यान रखिए इसका। आप कर देते हैं बंद इसको। तो फिनिशिंग ध्यान रखें, डालते समय ज़रूर देख लें फिनिशिंग हो रखी नहीं हो रखी, नहीं तो खोलनी पड़ जाएगी ऐसे। फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल लॉक की रिपोर्ट है, लॉक अच्छी से हुई है। और अभी कुछ दिखाता हूँ आपको, ये देखिए बिल्कुल सही है, अभी कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सेंटर में घूम रही है ये देखिए। चलिए चेक करते हो, कपड़े डाल दिए इसके अंदर और ये ढक्कन बंद, ये देखिए बिल्कुल ओके रिपोर्ट है। कोई भी आवाज़ नहीं कर रही।